नमस्कार, मैं सोनाली गुरु। मेरे चैनल सोनाली जामपान में आपका बहुत स्वागत है। सर्दी खांसी से सभी बहुत परेशान हैं, तो आज मैं आपके लिए वो रेसिपी लेके आई हूँ जिससे आपको इन सारी चीज़ों से छुटकारा मिलेगा। तो चलिए मेरी प्रयोगशाला में देखिए, ये मैंने कढ़ाई रखी। इस कप से मैंने 1 कप शक्कर ली है। इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं होगा। अब इसे हमें कैरेमलाइज़ करना है। ये अपने आप ही होगी। ये दवा जो बोलेंगे, मैं घरेलू नुस्खे जो कह सकते हैं वो कह सकते हैं, आयुर्वेद के बोल सकते हैं। ये इतने काम की चीज़ है कि आप कह नहीं सकते। चॉकलेट की तरह मुंह में डाल सकते हैं और चूसते रहिए, आपको गले में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। अभी ये अपने आप थोड़ी देर में मेल्ट होना शुरू होगी। अच्छी तरह से कैरेमलाइज हो गया। मैंने फ्लेम को बिल्कुल कम कर दिया है। अब मैं इसमें 1 टेबल स्पून काली मिर्च पाउडर डाल रही हूँ। गैस मैंने बंद कर दिया है। ये अदरक 1 टेबल स्पून है। आप चाहें तो उसको सॉल्ट भी डाल सकते हैं, पर अदरक ज़्यादा बेटर होगा। ये थोड़ा सा आधी टीस्पून मैं काला नमक डाल रही हूँ, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा। देखिए, अब मैं इसे जल्दी से ग्रीस लगी हुई थाली में डाल देती हूँ। खुशबू बहुत अच्छी आती है। हेल्थ इश्यूज़ के कारण मैं अभी वीडियो नहीं डाल पा रही थी। मेरी आवाज़ से आपको थोड़ा लग रहा होगा। अब मैं इसे थाली में डाल देती हूँ। थाली में मैं इसे डाल देती हूँ और इसे ठंडा होने देती हूँ। इन दिनों जो सर्दी खांसी प्रायः सबको हो रही है, ये उसके लिए बेहतर है, बहुत बेहतर है। इसको इस तरह से फैला दीजिए। जितना पतला हो जाएगा उतना, क्योंकि आप मुंह में रखेंगे चॉकलेट की तरह तो तीखा भी लगेगा, क्योंकि इसमें मैंने अदरक डाला है। या आप सौंठ डालें तो सौंठ भी चलेगा। इसमें आप लौंग का पाउडर भी डाल सकते हैं और तुलसी के पत्ते वो भी काट के डाल सकते हैं। अब ये ठंडा होगा तो बिल्कुल कड़ा हो जाएगा। मैं आपको बाद में बताती हूँ फिर। देखिए, ठंडा हो गया है, इस तरह से टूट जाता है। अब आपको जब भी खराश लगती है गले में, आप थोड़ा सा टुकड़ा, ये टुकड़ा मुंह में रख लीजिए और थोड़ा थोड़ा चूसते रहे। बच्चों को भी दे दीजिए। हाँ, थोड़ा तीखा जरूर लगेगा क्योंकि काली मिर्च है। और अगर आपको ये पसंद आता तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए प्लीज़। बेल आइकन को दबाइए जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिले, और शेयर करिए। और सबसे पहले और सबसे बड़ी बात, आप अपना ध्यान ज़रूर रखिए। थैंक यू।